स्वागत है जी एक हमारी नई वीडियो में। आप कैसे आप सभी अच्छे होंगे। आज पेंटर जी कर रहे हैं यहाँ पे राइटिंग कुछ इस प्रकार से। खाली बोर्ड पे ही पहले राइटिंग करवा लेते हैं क्योंकि इनको फिर साइड पे भागना नहीं पड़ेगा। क्यों पेंटर जी? सही बात है ना, साइड पे फिर जाना नहीं पड़ता है ना। तो राइटिंग देखना किस राइटिंग कैसी है, ताकि अभी यहाँ पे लिख रहे हैं और उधर इस पे लिख दिया है, इस पे भी राइटिंग हो गई है। देखो कुछ इस प्रकार से। कमेंट करके बताना राइटिंग कैसी है पेंटर की, नहीं तो फिर पेंटर से दोबारा करवाएंगे अपन, है ना पेंटर? अगर गलत हुई तो दोबारा करवा लेंगे, है ना। चलो मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।